हेलो गाइस आज हम बनाएंगे बैगन तवा फ्राई जो खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगता है इसे आप साइड डिश या स्नैक के रूप में भी खा सकते हैं ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डिश है तो हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं आप एक बाउल ले उसमें मैंने एक कप बेसन लिया हुआ है और आधा कप जुआर का लोट लिया हुआ है और दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लिया है दो चम्मच हल्दी पाउडर लिया हुआ है दो चम्मच धना जीरो पाउडर लिया है और स्वाद अनुसार नमक लिया हुआ है और आलू मिर्चा की मैंने पेस्ट जो मैं घर में बना के रखती हूँ वो मैंने दो चम्मच ली हुई है और छोटी चम्मच मैंने पापड़ खाल लिया हुआ है और मैंने एक चम्मच ऑयल लिया हुआ है और जो हरा धनिया आटा है उसे काट करके रखा था उसे मैंने डाला हुआ है और ये सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बेटर बनाते जाएंगे आपको पहले से ही बेटर में बहुत सारा पानी नहीं डाल देना है और अभी मैं ये बेटर बनाऊंगी और अच्छे से इसे फेटूंगी भी मैंने पापड़ खा इसलिए डाला है ताकि हमारे बैगन जल्दी से पक जाए अब मैं मैं बैटर में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक अच्छी स्मूथ पेस्ट बना लूँगी ताकि मैं बैगन के ऊपर अच्छे से उसे लगा पाऊँ और आपको देखिए ऐसा ही ये बेटर बनाना है बहुत ठीक भी नहीं और बहुत पतला भी नहीं ये बेटर मेरा बन के रेडी है अब ये मैं बैगन को घोल घोल पतली स्लाइड में काट लूँगी आप भी ऐसी गोल और पतली स्लाइड में काटें मेरा बैगन का वजन बहुत नहीं था इसलिए इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है बिना बीज वाले बैगन की कतरी बहुत ही अच्छी बनती है अब ये मसाले को मैं अच्छे से उसको लगा दूंगी आगे पीछे और उसको रखती जाऊंगी आप भी ऐसे आगे पीछे अच्छे से मसाले को लगाइए ये।, ये बैगन खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप भी इसे जरूर से ट्राई कीजिएगा ये तवा फ्राई बैगन गरम गरम खाने में बहुत ही मज़ा आता है आप इसे चावल के साथ या रोटी के साथ भी खा सकते हो बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप इसमें ये सारे मसाले नहीं डालें उसमें आप ब्लैक मरी आता है उसका पाउडर भी यूज़ कर सकते हो तो बच्चे को भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी अब ये नॉनस्टिक का पैन लिया हुआ है उसमें मैंने चार पाँच चम्मच ऑयल डाला हुआ था हमें सैलो फ्राई करना है हमें डीप फ्राई नहीं करना है सैलो फ्राई से ये बैगन फ्राई बहुत ही अच्छा बनता है अब मैं इसे नीचे की तरफ से वो ब्राउन और क्रिस्पी नहीं हो जाता है तब तक मैं इसे अच्छे से सेक लूँगी अभी मेरा नीचे से ब्राउन और क्रिस्पी हो गया है तो मैंने बैगन को पलटा दिया है अब भी ऐसे ब्राउन और क्रिस्पी हो जाए तब तक, तक आपको बैगन को फ्राई करना है देखिए ये कितना अच्छा कलर इसमें आ गया है और ये बन के रेडी है ये बैगन की कतरी को अब मैं सर्व करूँगी आप देखिए ये कितने अच्छे बढ़िया से क्रिस्पी बने हैं आपको खुद ही पता चल रहा होगा कि बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं आपको ये मेरी रेसिपी कैसे लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें